आज हम देखने आए थे एक एलजी का वॉशिंग मशीन। इसमें प्रॉब्लम क्या हो रहा है, इसमें इसका जो जब स्पिन में दे रहा हूँ तब इसका रबर जो है, रबर के साथ ये ड्राम घिस के देखिए ये कैसा हो गया है। तो ऐसा क्यों होता है, अगर इसका स्पाइडर टूट जाता है तो ऐसा प्रॉब्लम होता है। तो हम लोग खोल के देखेंगे इसका स्पाइडर ठीक है या नहीं है। तो हम लोग खोल दिया, देखिए इसमें इस जो स्पाइडर है ये टूट गया है, इसलिए ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है। अगर कस्टमर ये बनाना चाहता है तो ये महंगा बहुत ही खर्चा होगा, तो कस्टमर को बोल दिया, अगर कराएगा तो नेक्स्ट वीडियो हम दिखाएंगे।